ये बताएं आप कहाँ से? भोपाल से हैं। अच्छा, भोपाल से भी आपने हमारी वीडियो देखी थी? भोपाल से हमने नहीं, इन्होंने वीडियो देखी थी। अच्छा, वीडियो देखने भाई आपके? हाँ, ये ना भाई। हाँ, तो आपने वीडियो देखी थी, आप वीडियो देखने के देख के आई, तो आपसे आपके बैकग्राउंड कब से था? सर 10-15 साल में, सॉरी 2015 से मुझे पता चला है। 2015 में पता चला था। हाँ। और ये पैर में कब आया था? पैर में वही जब से मुझे पता चला कि मुझे चलने फिरने में मुश्किल होने लगी थी, दर्द, कमर दर्द ज्यादा कर रहा कमर दर्द ज्यादा करता था, और सिर दर्द तो मेरा कम से कम 15 साल से ज्यादा। 15 साल से सिर दर्द था। अच्छा, थोड़ा सा एक चीज और हमें बताएं, आपके और घुटनों में कब से था? घुटनों में सर अभी अभी लग रहा है मुझे, मतलब से 2-1 साल से। 2-1 साल से बैठना आपका नीचे बंद हो गया था? बैठती हूँ लेकिन जबरदस्ती। अच्छा, ये बताइए, जैसे नब वगैरह तो लेती, पहले नब जाती कोई चीज उठाती, ये आपने ये बंद नहीं किया? नहीं करा। हाँ, थोड़ा सा डॉक्टरों ने मना किया था, लेकिन हो नहीं पाता। आपने कोई काम करती नहीं है, अब जैसे भी है आपकी दवा खा के जो भी सब काम अपने अपनी मर्जी से मतलब आप करती नहीं। हाँ। तो इससे आपकी बॉडी में रिलैक्स लगा, कोई भी पार्ट्स आपका जाम नहीं हो पाया बॉडी का, जैसे कमर जाम नहीं हो पाई, आपकी गर्दन जाम नहीं हो पाई, आपके कोई शोल्डर जाम नहीं हो पाई, जैसे अभी बहन जी गई है उनके शोल्डर जाम है, तो ऐसा सिस्टम नहीं हो पाया। तो आप जब 15 साल से माइग्रेन है, हमारा आज तीसरा दिन है। जी सर। आपने ट्रीटमेंट लिया, क्या सर में दर्द आ रहा है? नहीं, हल्का लगा आपको? हल्का लगा, सर हल्का लगा, पूरा गर्दन दर्द वगैरह में भी आराम लगा। शोल्डर देखना आप चेक करके? शोल्डर भी आराम है सर। और कमर में? कमर में भी आराम। और घुटनों में? घुटनों में अभी लग रहा है। घुटनों में, एक घुटने में सुबह बता रही थी दर्द, वो मैंने कहा गया। तो आप देखिए, मुझे भी इतनी नॉलेज है कि मैं बता देता हूँ तुम्हारी बॉडी को कि तुम्हें कितनी तकलीफ और कितनी परेशानी है। ऐसा देखा सर आपने? विश्वास के साथ ही आए हैं। और सर ये बताइए थोड़ा सा, आपने भी देखा होगा, आप तो देखते ही हैं, बैठ के देखते हैं क्योंकि पेशेंट के साथ। हमारे बड़े भाई साहब। अच्छा, वो बड़े भाई साहब। तो इधर आ जाइए। अरे आ जाइए, बच्चे क्या करेंगे हमारे? ये मतलब ऐसे थे। तो मतलब उन्हें भी ले लेना। तो जैसे आपने भी देखा बराबर ट्रीटमेंट, कोई हम झूठ का या वैसे कोई सारा तो नहीं लेते? हाँ, कोई ऐसा तो नहीं है हम जैसे मतलब आपसे पेमेंट ले लिया तो जैसे हमने कोई ट्रीटमेंट में कोई डिफरेंट डाल दिया या नहीं सुनते, ऐसा तो कुछ नहीं है? नहीं ऐसा कुछ। और मैं ये पूछूंगा, आपने तो ट्रीटमेंट लिया है, इसमें कोई डर का ट्रीटमेंट तो नहीं है? नहीं सर, कोई है। जैसे कुछ लोग माइंड से डिस्टर्ब आते हैं, वो एक दूसरे को भड़का देती हैं, आपने भी देखा होगा, किसी न किसी ने क्या देता है, विश्वास के ऊपर सारा विश्वास का मसला है ना। आप मोबाइल से इतनी दूर वीडियो देख के आए और यहाँ एक बंदे के आप बातों में आ गए, क्या मतलब वो ऐसे नहीं, वो सर है नहीं वो चीज़। ऐसे भी लोग हैं, कम से कम 10 महीने से उसको आपको फॉलो कर रही है। 10 महीने से? 10 महीने से। तो आपको अच्छा लगा? बिल्कुल अच्छा लगा सर। हाँ, अपनी माँ बहन जैसे मैं सबको यही कहूँगी, आप आराम से इसका ट्रीटमेंट ले सकते हैं। आप लोग, आपका एड्रेस दे देंगे, आपको आराम जरूर हमारे महाराष्ट्र। और शायद आप यही कहेंगे कि मैंने 15 साल से जब मैं नहीं ठीक हो पाई, तो आप 1-2 साल के कैसे ठीक हो जाएंगे, आप ये बताएं। हो जाएंगे सर, बिल्कुल। नहीं, जैसे आपने 15 साल ट्रीटमेंट लिया, 15 साल पैसा खर्च किया और परेशानी भी काफी झेली 15 साल, तो जो 1-2 साल से, मैं तो जल्दी करना चाहिए ट्रीटमेंट, उनके दिमाग में यही आना चाहिए कि बीमारी बढ़ने से पहले उसका ट्रीटमेंट ले लीजिए, उसको आपको आराम होगा। हमारे भाई साहब तो खुद ही कह रहे हैं, हमारे पड़ोसी और एक आए हैं महाराष्ट्र से, इन्होंने खुद में बताया, नहीं तो खुद डरते थे। अच्छा, तो जो इन्होंने खुद बताया कि नहीं आप वहाँ चले जाइए। अच्छा ट्रीटमेंट है। हाँ। बहुत बहुत सर आने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पे कर दो। देखिए सर मैं यही कहूँगा, सुनो, यही कहूँगा कि मतलब क्या नाम है, महीने में 2 महीने में एक राउंड लगवा देना, जैसे भी आप कंडीशन देखते हुए। हाँ, समय हो, क्योंकि 15 साल पुरानी बीमारी।